नुस्खे देसी चैनल में आपका स्वागत है। खर्राटों से मुक्ति पाने के घरेलू नुस्खे। बहुत ज्यादा थकावट या बंद नाक की वजह व मोटे शरीर वाले व्यक्ति को खर्राटे ज्यादा आते हैं। ऐसे में खर्राटे लेने वाले व्यक्ति के पास सोने वाले व्यक्ति की नींद खराब होती है। अगर आपके साथ ये समस्या रहती है तो हम आपको ऐसे नुस्खों के बारे में बताएंगे जिसका इस्तेमाल करके आप 2 से 3 दिनों में इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। खर्राटे अगर आपकी नींद के दुश्मन बन गए हैं तो शहद का ये घरेलू नुस्खा आपका खोया सुकून लौटा सकता है। ये नुस्खा न सिर्फ आपको खर्राटों से मुक्ति दिलाएगा बल्कि अच्छी नींद लेने की वजह से आपकी सेहत भी बनाए रखने में आपकी मदद करेगा। शहद 1 कप गुनगुने पानी में 1 चम्मच हल्दी और 1 चम्मच शहद मिलाकर अच्छी तरह घोल लें। रोज रात को सोने से पहले इस पानी को पिएं। ऐसा करने से आपको कुछ ही दिनों में इस समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। इलायची रोज सोने से पहले गुनगुने पानी में इलायची या इसका पाउडर मिलाकर पिएं। ऐसा रोज करने से खर्राटे की समस्या दूर होती है। हल्दी को अधिकतर समस्याओं का रामबाण इलाज माना गया है। रोज सोने से आधा घंटा पहले हल्दी वाला दूध पीकर सोने से खर्राटे की समस्या से आराम मिलता है। पुदीना सोने से पहले पानी में पुदीने के तेल की कुछ बूंदें डालकर गरारे करें। ऐसा करने से नाक के छिद्रों की सूजन कम होती है और सांस लेने में आसानी होगी। आप चाहे तो नाक के पास पुदीने का तेल लगाकर सो भी सकते हैं। तो आपने देखा कि आपके घर में मौजूद शहद, इलायची, हल्दी व पुदीना कैसे आपको खर्राटों से मुक्ति दिला सकते हैं। अगर आपको हमारे यह घरेलू नुस्खे अच्छे लगे हो तो और नुस्खे देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें। अगली बार हम फिर एक और देसी नुस्खा लेकर आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिए। नमस्कार।